कफ, खांसी, फिर चाहे वो सूखी हो या फिर बलगम के साथ, गहरी से गहरी पुरानी खांसी हो या फिर दम्मा या फिर फेफड़ों में बलगम, ब्रोंकाइटिस या अस्थमा, आज मैं वन सिंगल होम्योपैथिक मेडिसिन शेयर कर रही हूँ जो कफ पे बहुत अच्छा वर्क करता है। ब्रोंकाइटिस हो या फिर अस्थमा, ये दोनों पे ही बहुत अच्छा वर्क करता है। मेडिसिन का नाम है जस्टिका एथोरेटा। ये हर तरह के खांसी, फिर चाहे वो बहुत पुरानी से पुरानी क्यों ना हो, उस पर बहुत अच्छा वर्क करता है। इसे आपको 10 ड्रॉप्स लेना है इन हाफ कप वार्म वाटर 2 times a day।